आज नहीं करना मेरे बारे में। घर पे टेस्टी दरियाई गेंडा बैठा हुआ है। सर मैं दरियाई गेंडा लगता हूँ। बहुत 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 ही बिल्कुल। टेस्टी होता है। देखो इधर मुझे। वो ऐसा लगता है कोई दफनाया हुआ आप पेंगुइन एक है। बार खाओगे बार बार खाने के लिए मन करेगा आपका। आप एक बार खा के देखिए, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। ऐसा नहीं लग रहा जैसे सर में से घुटना बाहर आ रहा है। सर करके वेरी गुड। सर